पैसे के लिए हर कोई झुक जाता है। ये 500 किसका गिरा है? 500 गिरा किसी का? ओह, ये गोल्ड की चेन कौन फेंक गया यहाँ पर? अरे हीरे की अंगूठी गिरी है। कटरीना कैफ गिर गई। माधुरी दीक्षित आ रही है। यार, ऐसी क्या बड़ी ताकत है जो पैसे से भी बड़ी हो गई?